हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस, अगर आपको भी एम एक्स प्लेयर जब आप यूज़ करते हैं या उसमें कोई वीडियो देखते हैं तो जैसे कि उसमें आवाज़ नहीं आती है और कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम शो करता है जो कि मैं आपको अभी दिखाना चाहता हूं। अगर उसमें आपको कुछ वीडियो में इस तरीके की प्रॉब्लम शो करता है, दिस ऑडियो फॉर्मेट EAC3 इज़ नॉट सपोर्टेड, तो आइए आज हम देखते हैं कि इसको सोल्व कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले आपको क्रोम खोल लेना है और जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिलेगा उसको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक से ये आपको कॉपी पेस्ट इधर कर लेना है। तो चलिए मैं उसको अभी पेस्ट कर देता हूँ। जैसे कि मैंने पेस्ट किया और ये प्रोसेसिंग होने के बाद ये आपको ये कोडेक फाइल जो है ये डाउनलोड कर लेनी है। जैसे कि मेरा डाउनलोड अभी स्टार्ट हो गया है। तो जैसे ही ये कोडेक फाइल डाउनलोड होती है, चलो उसका थोड़ा इंतज़ार करते हैं। तो दोस्तों, मेरी कोडेक फाइल जो है वो डाउनलोड हो गई है। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ अब इसको कैसे यूज़ करना है। सबसे पहले आपको एम एक्स प्लेयर खोल लेना है। एम एक्स प्लेयर खोलने के बाद जैसे ही आप इसको खोलेंगे या तो आपको कस्टम कोडेक दिखा देगा, वरना फिर मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ। अगर ये शो नहीं करता है, आपको यहाँ पर जैसे ये ऊपर आ जाना है और इसकी सेटिंग्स में आ जाना है। सेटिंग्स में आपको थर्ड ऑप्शन दिख रहा होगा डिकोडर, डिकोडर में आ जाना है और इसके बाद आपको ये कस्टम कोडेक में आ जाना है। कस्टम कोडेक में जो भी आपकी फ़ाइल है आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ एम एक्स प्लेयर AIO जिप 1.49.0 जिप। जैसे मैंने इसको सेलेक्ट किया, इसने दिखा दिया रीस्टार्टिंग ऐप टू रीलोड कोडेक। तो हम इसको रीस्टार्ट होने का थोड़ा समय देते हैं, रीस्टार्ट होने देते हैं इसको। जैसा कि दोस्तों अब ये रीस्टार्ट हो गया, तो चलिए आपको मैं वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ जिसमें आवाज़ नहीं आ रही थी। तो दोस्तों यही वो वीडियो है जिसमें आवाज़ नहीं आ रही थी। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं अब इसकी आवाज़ वापस आ गई है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वह कमेंट भी करें।